तो भाई देखिए फाइनली मेरा मेरा जो है ना पोल्ट्री का फार्म है, चिकन का फार्म। ये देखिए भाई, फाइनली मेरा यही सपना था भाई, और भी है सपना, अभी तक पूरा नहीं हुआ है भाई। देखिए देखिए भाई मेरा, लाइक करो, शेयर करो, फॉलो करो, चैनल बनाना सब्सक्राइब करो, देसी चिकन लवर फेसबुक पेज एंड यूट्यूब चैनल। तो कैसा लगा भाई, कमेंट कर दो।